दोस्तों देखिए मेरे पास एक सीलिंग फ़ैन है, ये आप देख रहे होंगे, इसमें 4 वायर निकला हुआ है और ये हमारे कैपेसिटर के बाद 2 है। दोस्तों बहुत सिंपल रहता है ये। जब भी आपके पास ऐसा कोई पंखा हो जिसमें 4 वायर हो तो क्या करना है आपको, बिना कोई देखे ताके एक रनिंग ये नहीं जो कलर में हो 2 कलर का, ये देखिए आपको जोड़ देना आपस में इस तरह से। ये हमारा एक रनिंग स्टार्टिंग है, लाल रनिंग जो है, और जो हमारा काला जो है स्टार्टिंग है। फिर आपको क्या करना है, ये देखिए आपको जोड़ देना है कि स्टार्टिंग में कैपेसिटर का वायर एक जोड़ देना है, ये रनिंग में कैपेसिटर का वायर, और फिर आपको चेक कर लेना है। चेक किससे करेंगे आप, एक लगाना है आपको कॉमन पे, एक लगाना है आपको रनिंग पे। दोस्तों हमारा पंखा उल्टा घूम रहा है, इसको सीधा करना है अपने को। तो क्या करना है आपको, ये लाल जो है